हेलो दोस्तों, कंपटीशन एग्जाम नंबर सिस्टम क्वेश्चन। यदि 581 रुपया को 3 भागों में इस प्रकार बांटा जाता है कि पहले भाग का 4 गुना, दूसरे भाग के 5 गुना तथा तीसरे भाग का 7 गुना के बराबर है, तो पहला भाग क्या है? अब इसका आंसर ये होगा A अनुपात B अनुपात C। अब A का मान है पहले भाग का 4 गुना 4, ये एक मान हुआ। अब B का मान हो गया 5, दूसरे भाग के 5 गुना, और C का मान हो गया 7। अब इसको A का मान को ढक के 4 को ढक के 5 और 7 का मल्टीप्लाई होगा, गुना 5 सत्ते 35। इसी तरह 5 को ढक के 4 और 7 का गुना होगा 4 सत्ते 28। उसी तरह 7 को ढक के गुना होगा 4 पंचे 20। अब इसमें अब A का मान निकालना है, तो A का मान हो गया 35/83। ये 35 अनुपात 28 अनुपात 20 को तीनों को ऐड कर देना है, जोड़ देना है, तो आ गया 83 गुना टोटल 581 आ गया। अब यहाँ पे अब इसको ये वाला कट के हो गया 245 आंसर। नोट: जब मान बराबर रहे तो रेशियो में बदलने के लिए एक को एक के ढक कर बाकी दोनों को गुना करते हैं। हेलो फ्रेंड, मेरा अगर यूट्यूब का वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना एंड सब्सक्राइब करना। थैंक यू।